जी अस्सलाम वालेकुम है व्यूअर्स, मेरा नाम कलीम है। वेलकम टू मैनेजमेंट ट्यूब। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा जब आप बैंडी कैम स्क्रीन रिकॉर्डर इंस्टॉल करते हो तो उसके बाद जब आप रिकॉर्डिंग करते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग, और उसके बाद जब आप रिकॉर्डेड आवाज़ सुनते हो तो उसके बाद जो है ना आपको फील होता है कि बैकग्राउंड में भी काफ़ी जो है ना हैवी आवाज़ आपको सुनाई दे रही होती है। यकीनन आप उसको ख़त्म करना चाहते होंगे और उसके बाद आप मेरी तरह यूट्यूब पे चेक करेंगे, लेकिन वहाँ जो लोग सोल्यूशन बता रहे होते हैं वो भी आप एक्चुअल वर्क नहीं कर रहे होते, और फिर आप कहते हैं कि पता नहीं क्या होगा, इसको सॉल्व कैसे करें, इसको अनइंस्टॉल कर दूं या कोई और स्क्रीन रिकॉर्डर इस्तेमाल करूं। लेकिन ऐसा नहीं है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप इसको कैसे सेट कर सकते हो। सबसे पहले आपने क्या करना है, जैसे मैंने बैंडी कैम ओपन किया है आप वैसे ही ओपन करेंगे। उसके बाद लेफ्ट साइड पे जो ऑप्शन है आप वीडियो पे क्लिक करेंगे। होम जनरल वीडियो पे आप क्लिक करेंगे। वीडियो पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स पे आप क्लिक करेंगे। सेटिंग्स पे आप जैसे ही क्लिक करें, जो चीज़ आपने चेंज करना है, एक तो यह है कि जो स्पीकर हैं यहाँ आपके, यहाँ जो है ना आप स्पीकर हाई डेफिने एच पी रियल रियल टेक हाई डेफिनेशन ऑडियो आप सेलेक्ट करेंगे, जो कि लास्ट ऑप्शन है। और सेम इसी तरह जो है ना माइक्रोफोन में भी आप ये करेंगे, और वॉल्यूम जो है ना आप 50% कर देंगे। जो सबसे अहम बात है समझने की वो ये है कि जब आप फिल्टर पे क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे जाएंगे नॉइज़ सुपर सेशन का मतलब होता है कि किल करना, ख़त्म करना, फिनिश करना। मतलब जो बैकग्राउंड की आवाज़ है उसको आप क्या करना चाहते हैं, लो करना चाहते हैं, मीडियम करना चाहते हैं, हाई करना चाहते हैं। इसका मतलब है कि अब मैं हाई पे क्लिक करूँगा, मैं कहूँगा कि जो बैकग्राउंड की आवाज़ है उसको बिल्कुल 100% हाईली ख़त्म कर दो। अगर मैं मीडियम पे क्लिक करूँगा तो मैं कहूँगा उसको हल्का सा ख़त्म कर दो, लेकिन आप इसको हाई पे क्लिक करेंगे कि मतलब इसको हाईली ख़त्म कर दो आप। ओके। सेम इसी तरह जो दूसरा ऑप्शन है आपके पास सेकेंडरी साउंड डिवाइस, उसमें भी आप जो है ना लास्ट ऑप्शन क्लिक करेंगे जो कि चौथे नंबर पे है, और इसको भी 50% कर देंगे। और यहाँ पे भी आप नॉइज़ सुपर सेशन में आप हाई क्लिक करेंगे। हाई का मतलब मैं अगेन बता रहा हूँ कि इसको बिल्कुल हाईली ख़त्म कर दो। सुपर सेशन का मतलब होता है कि फिनिश करना, ख़त्म करना, किल करना। अगर आप इनको ऑफ कर देंगे तो फिर मतलब जो आवाज़ होती है वो 100% बैकग्राउंड में आवाज़ आपको सुनाई देगी। अगर आप लो करेंगे तो हल्का सा उसको ख़त्म करेंगे, मीडियम करेंगे तो हाफ बैकग्राउंड आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। अगर आप हाई करेंगे तो बिल्कुल 100% हाईली ख़त्म हो जाएगी। और आपने कोई जो है ना कुछ भी नहीं करना, और आप ओके करें। और जैसे आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है आपको भी आपकी अपनी आवाज़ ऐसी ही सुनाई देगी। मुझे दीजिए इजाज़त। नेक्स्ट अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह ने के बाद।